अस्सलाम वालेकुम गाइज़, वेलकम माय न्यू मिनी ब्लॉग। तो गाइज़ आज हम जो है लाइब्रेरी जा रहे थे। लाइब्रेरी जैसे ही हम पहुँचे वहाँ पे 140 के अंदर हमें एंट्री को कह दिया गया, तो हमने 140 तक वेट किया। फिर उसके बाद जो है गार्ड अंकल बोले कि आप कल आइएगा, आज एंट्री गेट जो है बंद है। तो गाइज़ फिर हमने बहुत ज़्यादा देर तक वेट किया। हमने पूछा भी लेकिन गार्ड्स अंकल ने मना कर दिया। फिर हमने बाहर से ही आपको जो है सारा किला वगैरह दिखाया। ये पहले नवाबों का किला था, लेकिन अब ये गवर्नमेंट के अंडर में आ चुका है कि लाइब्रेरी बना दिया गया है। तो गाइज़ फिर हम उसके बाद व्लॉग शूट करने के बाद हम गए बुक्स शॉप पे। फिर वहाँ से हमने बुक वगैरह खरीदी। फिर हमने बाहर से जो है लाइब्रेरी को शूट किया। फिर उसके बाद जो हमने फ़ास्ट फूड वगैरह खाया। गाइज़ अगर आपको इसका पूरा टूर करना है तो मुझे कमेंट